हेलो एवरीवन, आज हम लेके आए हैं कोल्ड काइन टैबलेट जो कि मैनकाइंड कंपनी द्वारा बनाई गई है। दोस्तों, आपको एक स्ट्रिप में 10 टैबलेट मिल जाएगी जिसकी एमआरपी 35 होती है। अब इसके हम यूजेस के बारे में बात करेंगे, किन किन चीज़ में इसका इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों, ये मैनकाइंड कंपनी की कोल्ड काइन टैबलेट है। इसका काम बुखार, सर दर्द, बदन दर्द, अगर सर्दी जुकाम, मौसम जब चेंज होता है तो सर्दी जुकाम, दर्द, बुखार की दिक्कत हो जाती है तो आप इस कोल्ड काइन टैबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप दिन भर में इसको 2 टैबलेट सुबह शाम खाने के बाद ले सकते हैं।